दोस्तों, टुडे आई एम ट्राइंग मम्मी का घरेलू नुस्खा ट्राई कर रहा हूँ, जो कि मम्मी ने काली मिर्च वगैरह से बनाई है। खांसी जुकाम 1 मिनट तो नहीं, लाइक 1 दिन में ठीक हो सकता है। बहुत चीनी मस्ती है मुंह पे। अच्छी हो रही है। कैसे ट्राई अगर आपको भी खाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब।